एक टेक्नीशियन का सफर मोबाइल सर्विसिंग सेक्शन में चार्जिंग पोर्ट बदलने से शुरू होता है। आज मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा कि आप किसी फोन का चार्जिंग पोर्ट कैसे बदल सकते हैं। ये एक A to Z ट्यूटोरियल है। अक्सर कस्टमर एक ही समस्या लेकर आते हैं कि मोबाइल चार्ज नहीं हो रहा है, चार्जिंग पोर्ट बदल दीजिए। शुरुआत में मैंने हीट को 350 और एयर को 50 पर रखकर चार्जिंग पोर्ट को निकाल लिया है। इसके बाद सोल्डर विक से मदरबोर्ड को अच्छी तरह साफ कर लिया है। अब मैं चार्जिंग पोर्ट इंस्टॉल करूंगा। अगर आप नए हैं तो माइक्रोफोन पर हीट सिंक पेपर जरूर लगा ले, इससे माइक्रोफोन सुरक्षित रहेगा। इसके बाद चार्जिंग पोर्ट की 5 लाइनों को मदरबोर्ड के साथ अच्छी तरह सोल्डर करना होगा। मैंने चार्जिंग पोर्ट को अच्छी तरह सोल्डर कर लिया है। अब मैं आखिर में यहाँ AB ग्लू लगा रहा हूँ।